ग्लोबल नाउ 24/7 में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ मेघा वर्मा। बुलेटिन का रुख करते हैं कुछ अहम खबरों के साथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज से उत्तराखंड के 2 दिवसीय दौरे पर हैं। आज वो केदारनाथ पहुंचे, जहां उन्होंने सबसे पहले बाबा केदार के मंदिर में पूजा की। पूजा अर्चना के बाद उन्होंने स्थानीय अधिकारियों से वहां चल रही योजनाओं के बारे में जानकारी भी ली। आज रात वो मंदिर में बनी गुफा में ध्यान करेंगे। आपको बता दें, कल प्रधानमंत्री मोदी बद्रीनाथ के लिए निकलेंगे। इदरा ने व्यक्तिगत उपलब्धियां और राष्ट्र विकास पर समारोह आयोजित किया, जिसमें उद्योगपतियों और गणमान्य व्यक्तियों को सम्मानित किया गया। समारोह के मुख्य अतिथि सिक्किम के पूर्व राज्यपाल बीपी सिंह ने कार्यक्रमों की सराहना की। इस दौरान पौंडीचेरी के पूर्व उपराज्यपाल डॉक्टर इकबाल सिंह, झारखंड के पूर्व राज्यपाल सिप्ते राजी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के राष्ट्रीय सचिव वेद प्रकाश, उच्चतम न्यायालय के वरिष्ठ अधिवक्ता संग्राम पटनायक और अमन सिन्हा ने अपने विचार रखे। इस दौरान उद्योगपति पीएन खन्ना भी मौजूद थे। इस समारोह को इदरा के मुख्य संयोजक जेएल उनेल ने संचालित किया। मीडिया प्रभारी का पदभार सीनियर पत्रकार चरणजीत सिंह ने संभाला। ये जानकारी सेक्रेटरी जनरल विजय सिंह ने दी। आई मस्ट एंड विद अ स्टोरी। इन 1995 आई बिकेम द कल्चर सेक्रेटरी ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। सो वन ऑफ माय जॉब्स वाज टू give the first Gandhi Peace Prize. So we had selected Julius Nerede, at that time the former Prime Minister, Dr. Manmohan Singh, had come back from Geneva, where Julius Nerede was the chairman and he was the Secretary General. So I went as the government's representative, he went on his own. So we met at the airport and received Julius Nerede, and he was our guest. So he was in Ashoka Hotel in the presidential suite. So virtually I was the host. So he stayed for 4 days. So I had to give him company at least for 1.5 hours every day. So on the last day, he especially wanted me to have a quiet chat. So we were together for more than an hour. He narrated one story. He said, many times we felt, we heard in Africa, in global forums, that Indian democracy is collapsing because people thought that the central government as well as the state governments are not delivering basic services to the people. So he was getting reports, so he was not, Africa governments were collapsing, so he thought India may also collapse. India was the role model. And I will start by taking one of the famous president of yesteryear of United States of America, the speech, the inaugural speech which he has given in 1961. To be very precise, this is 20th January 1961, when he said that the first term he had as president, that is John Frederick Kennedy, when he said, ask not what the country can give. The speech actually apt for today's topic, when he says that ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country. That is the basic thing. That generally we are concerned for ourselves, for our need, our greed. But how many of us actually work for the national development in the sense that how many of us actually contribute from our own income? That is the real litmus test, according to me. Aaj hum sab pure desh se बहुत अच्छी अच्छी हस्तियाँ इकट्ठे हुए जिन्होंने देश के लिए बड़े अलग अलग काम करके अपने आप को आगे बढ़ाया। आई फील प्रिविलेज्ड टू बी हेयर एंड आई वेलकम यू ऑल टू द 84 नेशनल सेमिनार ऑन इंडिविजुअल अचीवमेंट्स एंड नेशनल डेवलपमेंट ऑर्गेनाइज्ड बाय द ITA। आई मस्ट से दैट इन दिस बिजी इलेक्शन टाइम ऑल ऑफ यू हैव टर्नड अप, इट ओनली रिफ्लेक्ट्स योर commitment not only to IDRA but also to Indian economy, and it also speaks volumes about organizational skills of Mr. Unyal and perhaps the significance of our eminent guests on the dais. I believe the subject which is there today, individual achievements and national development, I believe we have the best sample of people available in order to establish this.
because it is cumulative achievements of all of you individually which lead to, you know, the state of economy that we are in today, the economic parameters that we have today. We are today the fastest growing economy. We have the highest foreign direct investment which is coming through. Low inflation rate, our forex reserves are at all-time high. India is a vast country. It has tremendous resources. There was a time when India got independence. We were short of everything. People came, formed the government, our own Indian people, and they carried out progress and development in every field. There was a time when we were importing food grains. There is a time now, having worked hard, that we are surplus of food grains and we are giving to other countries, smaller countries. कल लोकसभा चुनाव के सातवें और आखिरी चरण का मतदान होना है। इससे पहले आज बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह पहुंचे गुजरात के सोमनाथ मंदिर में। यहां उन्होंने पूजा अर्चना की और पार्टी की जीत के लिए कामना की। चुनाव के नतीजे आने से पहले सीटों को लेकर हर तरफ अनुमानों का दौर शुरू हो गया है। इसी को लेकर दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कहा कि चुनाव के 48 घंटे पहले तक हमें लग रहा था कि सातों सीट पर आम आदमी पार्टी को जीत मिलेगी, लेकिन आखिरी पलों में सारे वोट कांग्रेस को चले गए। ये सब चुनाव से एक दिन पहले हुआ। हम पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर ऐसा क्यों हुआ। यहाँ 12 से 13 फीसदी वोट मुसलमानों के हैं। अंतिम चरण के मतदान से एक दिन पहले आज पश्चिम बंगाल में फिर से चुनावी हिंसा हुई है। यहाँ उत्तर 24 परगना जिले में बीजेपी और टीएमसी कार्यकर्ताओं में एक बार फिर से भिड़ंत हुई। आपको बता दें, इस बार दोनों पक्षों के बीच जमकर लाठी डंडे चले। इसमें 4 लोग घायल हो गए हैं। घायलों को केनिंग अस्पताल में भर्ती कराया है। उत्तर प्रदेश की लखनऊ सीट से कांग्रेस के प्रत्याशी आचार्य प्रमोद कृष्णम ने कांग्रेस में शामिल हुए शत्रुघ्न सिन्हा पर निशाना साधा है। आचार्य ने कहा, राहुल जी ने शत्रुघ्न जी के रोड शो के लिए पार्टी धर्म का पालन किया, लेकिन शत्रुघ्न जी ने पार्टी धर्म का पालन नहीं किया। वो राजनीति को बहुत हल्का समझ रहे हैं। उन्होंने यहाँ तक कह डाला कि राजनीति कोई ड्रामा या स्क्रिप्ट नहीं है। जहाँ पर दिन में डॉक्टर का रोल कर लिया और शाम को शराबी का। आपको बता दें, लखनऊ से कृष्णम के खिलाफ समाजवादी पार्टी ने शत्रुघ्न सिन्हा की बीवी पूनम सिन्हा को टिकट दिया है। लोकसभा चुनावों का प्रचार थमने और चुनाव के नतीजे आने से पहले अब विपक्ष सरकार बनाने के लिए कमर कस चुकी है। इसी को लेकर आज आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू ने दिल्ली में कांग्रेस के अध्यक्ष राहुल गांधी से मुलाकात की। इतना ही नहीं, उन्होंने शाम को लखनऊ में सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव और बसपा सुप्रीमो मायावती से भी मुलाकात की। आपको बता दें, मुख्यमंत्री नायडू कल सीएम अरविंद केजरीवाल से भी मिले थे। केंद्र सरकार ने पत्र लिखकर महाराष्ट्र, गुजरात, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और तमिलनाडु को सूखा सलाह दी है। सलाह में केंद्र ने राज्यों से कहा है कि वो समझदारी से पानी का इस्तेमाल करें। दरअसल बांधों में पानी के गिरते स्तर को देखते हुए केंद्र ने ये चेतावनी दी है। आपको बता दें, राज्यों को सूखा सलाह उस वक्त दी जाती है जब जलाशयों में पानी का स्तर बीते 10 साल के जल भंडारण के औसत से 20% कम हो जाता है। ऑनलाइन गेम पबजी खेलने की वजह से गुजरात में एक अजीब सा मामला सामने आया है। यहाँ एक बच्चे की माँ को पबजी गेमिंग पार्टनर इतना पसंद आया कि उसने अपने पति से तलाक की मांग की है। बताया जा रहा है, अहमदाबाद में रहने वाली एक 19 साल की महिला ने वुमन हेल्पलाइन से तलाक के लिए सहायता मांगी। महिला का कहना है, वो अच्छा पबजी खेलता है और उसके साथ ही वो रहना चाहती है। पोंडिचेरी के मनाकुला मंदिर में लक्ष्मी नाम की एक हथिनी को गर्मी से बचाने के लिए खास इंतजाम किए गए हैं। मंदिर प्रशासन ने लक्ष्मी को सुबह 3 घंटे और शाम को 2 घंटे नहलाने का फैसला किया है। लक्ष्मी को नहलाने के लिए पहले उसे मंदिर परिसर में बने एक बड़े हॉल में लाया जाता है, फिर छत से उस पर पानी की बौछार की जाती है। इससे लक्ष्मी काफी खुश होकर मस्ती करती हुई नजर आती है। आपको बता दें, इस वक्त पूरे दक्षिण भारत में भीषण गर्मी पड़ रही है, जिस वजह से मंदिर प्रशासन ने हथनी को नहलाने का ये फैसला लिया है। कॉमेडियन कपिल शर्मा अब भारत के सबसे ज्यादा देखे जाने वाले कॉमेडियन की लिस्ट में शुमार हो गए हैं। वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स लंदन ने कपिल शर्मा को भारत में सबसे ज्यादा देखे जाने वाले कॉमेडियन के रूप में सम्मानित किया है। ये जानकारी उनकी पत्नी गिन्नी चतरथ ने अपने इंस्टाग्राम पर शेयर की है।
इसके बाद से कपिल को बधाइयों का तांता लग गया। ग्लोबल नाउ 24/7 में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।